दुबई में आई कयामत की बारिश। जी हाँ दोस्तों, और दुबई में भयानक तूफान के साथ आई बारिश जिसमें डूब गई दुबई की सरजमीन। अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे अजीज़ों, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि अभी कुछ दिन पहले दुबई में भयानक बारिश जिसने पूरे दुबई को हिला कर रख डाला। जी हाँ अजीज़ों, इस बारिश से दुबई में रहने वालों लोगों की आंखें खुली की खुली रह गईं और उनका दिल उनके हलक में आ गया। जी हाँ मेरे प्यारे अजीज़ों, ऐसा मंजर दुबई में इससे पहले कभी किसी ने नहीं देखा जैसा मंजर आप इन वीडियो में देख सकते हैं। दोपहर के 2:30 बजे हैं, काला अंधेरा छा गया। ऐसा लग रहा था कि वो दोपहर का वक्त नहीं बल्कि रात का वक्त है। सिर्फ पल भर में ये मौसम बदला और लोगों का सुकून चला गया। उन्हें लगा कि ये उनकी आखिरी बारिश तो नहीं, मौसम का बदलाव ही कुछ ऐसा हो गया कि सब हैरान रह गए। जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं, सिर्फ कुछ ही लम्हों में कैसे मौसम बदला और चारों तरफ धुआं धुआं छा गया। अल्लाह रहम करे। यही नहीं बल्कि एयरपोर्ट पर इस कदर पानी था कि जहाज लैंड नहीं हो पा रहे थे और सड़कों पर भारी जाम लगा हुआ था। दोस्तों, ये कोई आम बारिश नहीं थी, ये अल्लाह की, हमारे मालिक व खालिक की हमारी तरफ एक निशानी है। वो अपनी कुदरत के ज़रिए हमसे बात कर रहा है, हमें समझा रहा है, हमें कह रहा है कि अब भी वक्त है, समझ जाओ और राह हक पर आ जाओ। देखो फिर वक्त ना निकल जाए, कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारी आखिरी सांसें बची हों और मौत तुम्हारे दरवाजे पर हो। इससे पहले तुम सुधर जाओ, तौबा करो अल्लाह की नाफरमानियों से। दोस्तों, अल्लाह हमें हमारी गहरी नींदों से हमें जगाना चाहता है ताकि हम उसके हुजूर पेश होकर अपनी गलतियों की तौबा करें। दोस्तों, जिस तरह का माहौल चल रहा है, इसे देखकर लगता है कि क़यामत का वक्त ज़्यादा दूर नहीं है। इसलिए हमें सोचना समझना चाहिए उसकी कुदरत के इशारों को। अल्लाह पाक उसके हबीब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हमारे गुनाहों को माफ़ अता फ़रमाए और हमें सीधे रास्ते पे चलने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन आमीन या रब्बुल आलमीन। عزيزي المتصل، إن الرقم الذي تحاول الاتصال به مشغول حاليا بالاستمتاع في أجواء مدينة دبي الساحرة. يرجى معاودة الاتصال لاحقا. شكرا.